गुड मॉर्निंग एवरीवन। मेरी ट्रैम आ गई है एक्चुअली, बट द प्रॉब्लम इज मैं अभी तक पहुंच ही नहीं हुआ। तब मैं पकड़ तो सकती हूँ ट्रैम, बट टिकट लेने में टाइम लग जाएगा और मैं ले नहीं सकती। देखो मेरी ट्रैम है, इसीलिए मुझे रुकना पड़ेगा। करीब 5-10 मिनट वेट करना पड़ेगा। यार ये तो गड़बड़ हो गया, बेफालतू 10 मिनट निकल गए, फिर ट्रैम गई मेरी। बस आज ही जाना है, फिर रेस्ट ऑफ द वीक आई विल बी वर्किंग फ्रॉम होम, है ना। इस तरह की मशीनें होती हैं जिसमें कि मैं, ठीक है, बैक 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 बैक